अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर आरिफ मज़हर शेख। मैं एक होम्योपैथिक डॉक्टर हूं और मारूफ क्लिनिक औरंगाबाद महाराष्ट्र में मेरा क्लिनिक है। आज हम बात करने वाले हैं डकार बार बार क्यों आती है। अक्सर आपने उन लोगों को देखा होगा जिन्हें हमेशा कुछ मिनटों की गैप से डकारें आती है। वैसे तो डकार आना ये एक आम बात है, लेकिन खाने के बाद पेट की गैस बाहर निकालने के लिए डकारें आती हैं। लेकिन अगर ये आदत बढ़ जाए तो ये किसी बीमारी के सिग्नल्स हो सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बार बार डकार आने के 12 कारण के बारे में, और इस प्रॉब्लम से आप बिना दवाई लिए कैसे बच सकते हैं इसके बारे में मालूमात लेने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। डकार मुंह से गैस निकलना ये एक रेगुलर प्रोसेस है। जिस तरीके से पेट से गैस निकलने से आपको आराम महसूस होता है, वैसे ही मुंह से गैस निकलने पर भी आराम आता है। असल में दोनों तरीक़ों में जिस्म में से गैस बाहर निकालना ये एक ही मकसद है, जिससे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को आराम मिलता है। अमूमन डकार कुछ खाने के बाद आती है। यही वजह है कि ज़्यादातर लोगों को लगता है कि डकार आने का मतलब है कि अब खाना पूरी तरीके से हज़म हो गया है, जबकि हमेशा ऐसा हो ये ज़रूरी नहीं है। बार बार और सामान्य से ज़्यादा डकार आए तो ये किसी बीमारी के सिग्नल हो सकते हैं। जब आप खाना निगलते हैं तो ये खाना एक ट्यूब जिसे एसोफेगस कहते हैं उससे होते हुए पेट तक पहुंचता है। यहाँ पेट में मौजूद एसिड, बैक्टीरिया और एंजाइम की मदद से आपके खाने को एनर्जी में बदला जाता है। अगर आप खाना खाते समय हवा भी निगल ले या फिर सोडा और बियर जैसी चीज़ें पीते हैं जिसमें गैस होती है, तो वो गैस एसोफेगस से होते हुए वापस लौट आती है। इसी गैस निकलने की प्रोसेस को डकार कहते हैं। अगर आप एक हफ्ते में 3 या इससे ज़्यादा दिनों तक डकार लेते हैं तो एक चिंता का विषय हो सकता है। ऐसी स्थिति में डॉक्टर से कांटेक्ट करें। डॉक्टर सबसे पहले आपके दिन भर के सोने उठने की और खाने पीने की आदतों के बारे में पूछेंगे, जिसकी वजह से ये डकार की प्रॉब्लम पैदा हुई है। वैसे तो हवा अंदर ले लेना डकार की सबसे आम वजह है। ये आम बात है कि जब हवा एसोफेगस यानी खाने की नली और पेट में अटक जाती है तो तब डकार निकलती है। अब बात करते हैं डकार आने के क्या मतलब है। अमूमन खाने के बाद 4 बार डकार लेना आम बात होती है, लेकिन बार बार डकार लेना किसी और बीमारी की ओर इशारा कर सकती है। जानिए इन बीमारियों के बारे में। इसमें सबसे पहले नंबर पर आता है GERD यानी गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लेक्स डिसीज़। इसे एसिड रिफ्लेक्स भी कहते हैं। जब पेट में गैस खाने की नली की ओर वापस लौटता है तो इसमें सीने में जलन की समस्या हो सकती है। अगर आपको कभी कभी ऐसा होता है तो ये समस्या नहीं है, इसको लेकर चिंता की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको बार बार ऐसा होता है तो अपने खान पान और लाइफ स्टाइल में थोड़ा बदलाव करें तो ये समस्या काफ़ी हद तक हल हो सकती है। दूसरा कारण है एसिडिटी या बदहज़मी। जब हमें बदहज़मी की वजह से पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द और बेचैनी होती है, इसके साथ ही आपको डकार, पेट फूलना, सीने में जलन, मतली और उल्टी भी हो सकती है। इसलिए ज़्यादा डकारें आना बदहज़मी की वजह से भी हो सकती है। इसका तीसरा कारण है गैस्ट्राइटिस यानी पेट की परत में सूजन होने पर भी मरीज़ को डकारें आ सकती है। इसका फोर्थ रीज़न है H. पाइलोरी या हेलिकोबैक्टर पाइलोरी इन्फेक्शन होना। ये एक किस्म का बैक्टीरिया है जिससे पेट में इन्फेक्शन हो सकता है। समय पर अगर इसका इलाज ना किया जाए तो ये अल्सर या पेट के छाले में तब्दील हो जाता है। इस समस्या होने पर बार बार डकारें आ सकती हैं। इसका 5वां रीज़न है उल्टी आना। उल्टी आने के पहले भी कई बार मरीज़ को डकारें आती हैं, हालांकि ये खट्टी डकारें होती हैं। ये आपके बुरे स्वास्थ्य की ओर इशारा करती है। इसका 6वां रीज़न है हाइएटल हर्निया। हाइएटल हर्निया तब होता है जब हमारे पेट का कुछ हिस्सा फैलकर सीने में चला जाता है। ये एक छोटा सा छेद होता है जिसके ज़रिए हमारी फूड पाइप पेट तक जाने से पहले गुजरती है, लेकिन इस हर्निया के होने के बाद पेट का हिस्सा इसी छेद से ऊपर की ओर आ जाता है। ऐसा होने पर खाना वापस पेट में से फूड पाइप में चढ़ने लगता है और मरीज़ को सीने में भयानक जलन, एसिडिटी और बार बार डकार आने की प्रॉब्लम होती है। इसका 7वां कारण है बार बार उबासी लेना। अगर आप खाना खाने के दौरान बार बार उबासी लेते हैं तो इससे एक्स्ट्रा एयर आपके जिस्म में प्रवेश कर जाती है, जिसका असर आपके हाजमे की प्रोसेस पर पड़ने लगता है और आपको बार बार डकारें आती है। इसका 8वां कारण है अगर आपको हमेशा भूख से ज़्यादा खाना खाने की आदत है या फिर खाना बहुत टेस्टी है इसलिए आपने ज़्यादा खाना खाते हैं, तो ऐसे में जिस्म का डाइजेशन सिस्टम धीमा हो जाता है, जिससे एसिडिटी की शिकायत होने लगती है और बार बार डकारें आती है। इसका 9वां कारण है कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़। अगर आपको कई दिनों से कब्ज़ की बीमारी परेशान करती है तो ऐसे में भी आपको बार बार डकार आने की शिकायत हो सकती है, क्योंकि कब्ज़ होने पर जिस्म का डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत स्लो हो जाता है। इसके साथ ही
जिसमें कई पॉइजनस और हार्मफुल गैसेस बनने लगती हैं, जिससे पेट फूलना, एसिडिटी और बार बार डकार आने की प्रॉब्लम चालू हो जाती हैं। इसका 10वां रीज़न है लंबे समय तक भूखे रहना। अगर आप लंबे समय तक के भूखे रहते हैं, यानी ब्रेकफास्ट को मिस करते हैं, तो इससे पेट खाली रहने की वजह से भी जिस्म में गैसेस बनने लगती हैं, जिससे बार बार डकार आने की शिकायत होती है। इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि हम ब्रेकफास्ट ज़रूर करें। इसका 11वां रीज़न है डिप्रेशन। अगर आप रोज़ाना चिंताओं से घिरे रहते हैं, तो ऐसे में भी आप पेट से जुड़ी समस्या हो सकती है, आपको एसिडिटी की समस्या हो सकती है। एक रिसर्च के हिसाब से 65% मामलों में मूड में आने वाले बदलाव और तनाव आपकी डाइजेस्टिव प्रोसेस पर इफेक्ट डालते हैं, जिससे मरीज़ को बार बार डकारें आती हैं। इसका 12वां रीज़न है एरोफेजिया। एरोफेजिया एक ऐसी कंडीशन होती है जब आप खाना खाते समय शरीर में ज़रूरत से ज़्यादा हवा निगल लेते हैं। ये चीज़ अक्सर गड़बड़ी में या जल्दी खाना खाते वक्त या खाना खाते वक्त बात करने वाले लोगों के साथ होती है। इस प्रॉब्लम से बचने के लिए हमेशा खाना आराम से, बिना बात किए, धीरे धीरे छोटे छोटे टुकड़ों में चबाकर खाना चाहिए। अब बात करते हैं इस प्रॉब्लम से छुटकारा कैसे पा सकते हैं। अगर आपको आने वाली डकारें किसी बीमारी का सिग्नल ना हो, तो इसका आप घर में खुद ही इलाज कर सकते हैं। डकार के इलाज के लिए आपको किसी घरेलू नुस्खे की इलाज की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आपको सिर्फ अपने आप को और अपनी लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस करना है, जैसे कि पानी धीरे धीरे पिए ताकि पानी के साथ हवा पेट तक ना जाए। बार बार डकारें आने पर ब्रोकली, बंद गोभी, बीन्स और दुग्ध पदार्थ ना खाएं, इससे पेट में गैसेस बन सकती है। सोडे का इस्तेमाल कम से कम करें, बियर बिल्कुल ना पिए, च्युइंगम ना चबाएं, सिगरेट बंद कर दें। इसके लिए ज़रूरी हो तो आप डॉक्टर की मदद लें। होम्योपैथिक दवाइयों की मदद से हम सिगरेट, तंबाकू को आराम से छुड़वा सकते हैं। खाने के बाद चहलकदमी ज़रूर करें। रात के खाने के बाद कम से कम 100 कदम चले बिना ना सोएं, चाहे आप कितने ही थके हुए क्यों ना हो। डाइजेस्टिव सिस्टम को बेहतर करने के लिए डेली एक्सरसाइज करें। अगर इन सब से आराम ना मिले तो एक बार डॉक्टर से ज़रूर कांटेक्ट कर लें। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। आगे भी हम आपके लिए सेहत से जुड़ी ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहेंगे। अगर आपके पास इस प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई सवाल या सजेशन है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर पूछें। और आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू वेरी मच।